दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर साइकिल को रोड पर चलते हुए देखा होगा। और अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोग साइकिल को पानी में चला सकते हो तो आपका आंसर ना ही होगा। लेकिन आज इन लोगों ने एक ऐसी साइकिल को बना दिया कि जो पानी में रुकने का नाम नहीं लगी और यह लोग पानी में साइकिल को ले जाने लगते हैं। लेकिन लास्ट में जो हुआ उसे देखने से पहले लड़कियों के लिए तो बहुत लाइक करते हो, लेकिन जिस बाप ने खुद अच्छे से खाना ना खाकर आपका पेट भरा है उसके लिए बस एक लाइक और एक फॉलो कर ही सकते हो। अगर आज भी कोई यहाँ पत्थर दिल वाला है तो वीडियो को यहीं छोड़ दे और साथ ही अपने पापा के लिए कमेंट में यह वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। कर लास्ट में जब यह लोग साइकिल को पानी में ले जाते हैं तो साइकिल तो रुकने का नाम ही नहीं लेती है।